दोस्तों आज की वीडियो यानी कि आप इंस्टाग्राम रील्स वीडियो का आप म्यूजिक अपनी फ़ोन के फाइल में सेव कैसे कर सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम पर जो कोई रील्स वीडियो वॉच करते हैं और ऐसे में यहाँ पर अगर किसी रील्स वीडियो का अगर आपको म्यूजिक पसंद आता है और आप जो रील्स वीडियो का अगर आप म्यूजिक अपनी फ़ोन के फाइल में सेव करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप इंस्टाग्राम रील्स वीडियो का आप म्यूजिक अपनी फ़ोन के फाइल में सेव कर सकते हैं। तो अगर आप जो इंस्टाग्राम रील्स वीडियो का आप जो है म्यूजिक अपने फ़ोन के फाइल में सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना। इंस्टाग्राम ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको रील्स में जाना। रील्स में आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैं रील्स वीडियो वॉच कर रहा और ऐसे में यहाँ पर अगर जो हमें कोई रील्स वीडियो का अगर म्यूजिक पसंद आ जाता और हम उसको अपने फ़ोन के फाइल में सेव करना चाहते हैं तो फ़ोन के फाइल में सेव कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप जो है इंस्टाग्राम रील्स वीडियो का अगर आप जो है म्यूजिक अपने फ़ोन के फाइल में सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना आप देखेंगे तो यहाँ पर साइड में आपको जो एक शेयर का आइकन दिख रहा है, आपको शेयर के आइकन पर क्लिक कर जाना। जैसे मान लीजिए हमें इस वीडियो का जो म्यूजिक हमें अच्छा लगा, ठीक है, और हम इसको जो अपने फ़ोन के फाइल में सेव करना चाहते हैं, इस वीडियो का जो म्यूजिक है हम उसको अपने फ़ोन के फाइल में सेव करना चाहते हैं। तो फ़ोन के फाइल में सेव करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना, आपको शेयर का आइकन दिख रहा होगा साइड में, आपको जो शेयर के आइकन पर क्लिक कर देना। जैसे आप शेयर के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐड रील टू योर स्टोरी का, आपको जो ऐड रील टू योर स्टोरी पर क्लिक कर देना। जैसे आप ऐड रील टू योर स्टोरी पर क्लिक करते हैं उसको यहाँ पर देख सकते हैं जो भी वीडियो था यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से जगह। अब इस वीडियो को आपको यहाँ पर फुल स्क्रीन में कर लेना कुछ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर देख सकते मैं इस वीडियो को फुल स्क्रीन में कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का आइकन दिखेगा, आपको डाउनलोड के आइकन पर क्लिक कर देना। जैसे आप डाउनलोड के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो वीडियो होगा आपके गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके कान में थोड़ा सा प्रोसेसिंग चला। उसके बाद यहाँ पर ये जो वीडियो होगा आपके फ़ोन के जो है गैलरी में सेव हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ ये जो वीडियो था यहाँ पर वीडियो हमारे फ़ोन के गैलरी में सेव हुआ। अब वीडियो को आप ऑडियो में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना, आपको जो प्ले स्टोर में जाना, प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको जो है सर्च बार पर क्लिक करना, ठीक है। यहाँ पर जैसे मैंने प्ले स्टोर ओपन कर लिया, उसके यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको जो है सर्च करना है वीडियो टू ऑडियो कन्वर्टर, ऑडियो MP3 कन्वर्टर, ऑडियो MP3 कन्वर्टर, MP3 कन्वर्ट आप इस तरीके से टाइप करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से काफ़ी सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन दिखेगा, ठीक है, MP3 वीडियो कन्वर्टर, ठीक है। तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इस लिंक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इस तरीके से आपको जो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। अब यहाँ पर यह जो एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है उसके यहाँ पर आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ओके करना, ओके करने के बाद यहाँ पर आपको इसको परमिशन देना है, अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने जो है कुछ इस तरीके से पेज ओपन होकर आ जाए। आपको सेलेक्ट पर क्लिक करना, सेलेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको 3 डॉट पर क्लिक करके और यहाँ पर आपको गैलरी सेलेक्ट कर लेना। गैलरी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको वह वीडियो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, जो आपने इंस्टाग्राम से सेव किया था। यहाँ पर देख सकते हैं वह वीडियो है, ठीक है, जो कि अभी हमने इंस्टाग्राम से सेव किया था। यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस तरीके से आपको वही वीडियो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, जो कि आपने अभी इंस्टाग्राम से सेव किया अपनी गैलरी में। तो यहाँ पर देख सकते हो वो वीडियो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। उसके यहाँ पर जैसे नीचे लिखा कन्वर्ट, आपको जो कन्वर्ट पर क्लिक कर देना। जैसे आप कन्वर्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं जो वीडियो था यहाँ पर ऑडियो में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ से आप इसको प्ले करके सुन सकते हैं। उसके यहाँ पर आपको बैक आ जाना। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जो अपने फ़ोन के फाइल में चले जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको फ़ोन के फाइल में जाना है। फ़ोन के फाइल में जाने के बाद यहाँ पर आपको इंटरनल में आ जाना है। इंटरनल में आने के बाद यहाँ पर आपको जो है बहुत सारा फाइल आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको एक फाइल देखने को मिलेगा, ठीक है, म्यूजिक के नाम से। तो यहाँ पर आपको म्यूजिक फाइल ओपन कर लेना। जैसे आप म्यूजिक फाइल ओपन करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं जो वीडियो का म्यूजिक था यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर मैं आपको इसको प्ले करके सुनाता हूँ। तो इस तरीके से आप जो इंस्टाग्राम रील्स वीडियो का आप जो ऑडियो अपने फ़ोन के फाइल में सेव कर सकते हैं, ठीक है। और ये सिंपल सा प्रोसेस था, ठीक है। सबसे पहले आपको जो इंस्टाग्राम रील्स वीडियो को आपको अपने गैलरी में सेव करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है MP3 कन्वर्टर की मदद से आपको जो है वीडियो को ऑडियो में कन्वर्ट कर लेना है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड जो उसके बाद बेल का आइकन उस पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट करके नए नए वीडियो सबसे पहले